अरे लिफ्ट पे कब चढ़ाएगा? फोर परसेंट। No, that's you don't get right though now? Okay, no. I'm looking at the story. Weird. How was he get? Sí, me taparon los oídos. Ah, mira, dice 100. I'm gonna ask how many Qué floors. chulo está. Seriously, I wanna know. Subiste como de abajo y ajá, y ahora estamos de arriba. आगे अरे लिफ्ट पे कब चढ़ाएगा? फोर परसेंट। आ जाओ आ जाओ। How can you even do that? What can you say? और नहीं लिया क्या? हाँ और ले जाएगा ना? आइए ना है तेरी के किवी कहाँ है? आ जा किवी। I'm not gonna lie. और चलना इधर से गया क्या ऊपर? मैं बहुत संभल के रहना है। ये बहुत संभल के। Are you from Peak? Yeah. From Peak? Come on. From? Are you from Peak? Yes, yes. Yeah. Peak restaurant? We four are together. अरे मत जाओ उधर। नहीं जाओ। मम्मी क्या अरे वो कवर है ना जी, वहाँ उधर टच नहीं करना है बोला है वो। वो नहीं कर रहा है। ही इज नॉट अ टॉडलर। वही वो बताया ना, वो बताया था कि मतलब ग्लास को छूना नहीं है। मम्मी वहीं खड़ी रहोगी तो
अरे यहाँ रहो ना, इधर इतना यहाँ पे रहो ना। मम्मी को हाइट का फ्लोर है उधर पे किनारे पर वही ना। हाँ हाँ हाँ। आइए नीचे, आइए नीचे, आइए नीचे आइए। संभाल के खटखुट आवाज कर रहे हैं। आइए पकड़ के कि नहीं। अरे 10-20 मिनट बैठिएगा, रुकिएगा, दिल खुश हो जाएगा, लौट जाइए घर, खत्म हो गया एकदम। हाँ विंडी हाँ, अरे उड़ जाएगा, वही तो बोला है। कहाँ? वही वही वो क्या इसका जैसा क्या दिक्कत, तार जैसा? ओ अच्छा, इसका किनारा है। नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, गिरेंगे नहीं। नहीं उड़ा देगा तो क्या भी उड़ा देगा। अरे कहीं अगर बहुत तेज आया और टकरा दिया तो क्या वो ग्लास से बाहर चला जाएगा आदमी, अगर कंट्रोल नहीं किया तो बैठा है जमीन पे। अब रहेगा ही ना आज क्या। 100 फ्लोर पे। हाँ ज़्यादा मत जाओ, मत जाओ उधर। मतलब क्या है? हाँ यहाँ पार्टीशन है where it is नहीं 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 नहीं, and then it's कि भी आओ नजदीक आओ। हाँ शिवम ज़्यादा रिस्क नहीं लो। We are on 100th floor. 100th floor. अच्छा इधर में थोड़ा ये है, रेस्ट है इधर में। ज़्यादा एज के 100वीं फ्लोर पे हम लोग हैं, जहाँ से पूरा न्यूयॉर्क झिलमिलाता हुआ 180 डिग्री नहीं बल्कि 360 डिग्री के प्लेन पे चारों तरफ कहीं भी देख सकते हैं। और इस एज पे टॉप बिल्डिंग पे चढ़ने की टिकट की कीमत है मात्र $30 पर पर्सन। न्यूयॉर्क आने के बाद इस फ्लोर पे चढ़ने के बाद पूरी न्यूयॉर्क को जब आप देखते हैं तो आपको लगता है न्यूयॉर्क आना सार्थक हो गया, पूरी तरह से सार्थक हो गया, सारे पैसे आपके वसूल हो गए। मत मत जाओ, मत जाओ, हो गया। पापा एज देखे हैं? शिवम वही तो बोल edge रहा है। वो एज है। कुछ नहीं है, वो जो हैंगर बना है ना एकदम उसके नीचे है। नीचे कुछ नहीं है, वो बस ग्लास है। मतलब ऑब्वियसली बहुत नहीं है। आइए पकड़ो हमको। I don't- और आप जो घबराहट की आवाज़ सुन रहे हैं 1500 फीट ऊंचाई पर गड़गड़ाते हुए Oh my God. की आवाज़ हम लोग तीनों टीवी शिवम के साथ एज आ चुके हैं। यहाँ से 1000 से लगभग 1000 से 1500
1000 फीट नीचे तक कुछ भी नहीं है। ये नीचे के बिल्डिंग है, नीचे के मार्केट दिखाई दे रहे हैं। और देखिए सीमा मत जाओ तक, सीमा दिस मत करो ज़्यादा, हो गया चलो इधर रहा इसी से बचाने का। सीमा चलो चलो सीमा उसके बाद भी टॉप एक क्या है? सी है हाँ तो 100th फ्लोर पे है तो विंड नहीं रहेगा। चलिए एकदम पूरा सी है, उधर नदी है। पूरा सी पूरा व्यू कहाँ है? अरे इधर आ रहा है, वो आ रहा है, वो एडिटिंग सब ठीक है, एडिटिंग में सब ठीक है। I was just taking right. यस मैं है बहुत अरे रुको ना, देखो ना क्या हम उड़ जाएंगे। अरे मम्मी उड़ जाएगी, मम्मी का मिट्टी, हम उड़ जाएंगे। अरे मिट्टी लॉक हो गया क्या? बहुत टाइट है। अरे बाप रे, इसको भी विंड है क्या? हाँ? एम्पायर स्टेट का जो डेक है वो 86th फ्लोर पे है और ये 100th है, तो यहाँ ये और ऊंचे है और ये ओपन। अरे आ रहा है, आ रहा है। मोबाइल लेके हाँ ये यहाँ ये इसी एज पे आए हैं हम लोग। हाँ हाँ हाँ, जाइए जाइए ना। God. Oh my god. No point. हो गया, अब हम एम्पायर स्टेट नहीं जा रहे। हो गया। Cancel everything. Edge was the best. हाँ बहुत बड़ा चीज़ घूम लिया। शिमला का वो जो है ना, आप वो लोग के साथ हम क्यों आए? हमको आप लोग मेरा ढंग से एक वीडियो बोल रहे थे कि हम वहाँ पर जाएंगे। ले तो वहाँ पर जाओ तो आप लिए ना शिवम। राइट, आई वॉज वॉकिंग ऑन दिस। उस टाइम तो नहीं, मत जाओ करके निकल गए। नहीं, फिर हम अपने से लेना ट्राई किया और हम चल रहे थे, मेरा कट गया। क्या कर लिया? बैटरी खत्म। People do parachute. हाँ वो भी करता है, उगता है यहाँ से। हाँ। बिकॉज द बेस्ट प्लेस है। इसके बाद तुम उड़ोगे तो फिर उड़ते ही रहोगे। कुछ नहीं माँ, तुम तो अलग ही। सिटी क्लाइंब। थोड़ा ज़्यादा वो हो गया, मम्मी के लिए इंटेंस हो गया। सिटी क्लाइंब। हाँ, उस सिटी का व्यू आने दीजिए। आ रहा है, आ रहा है। बस। आया फ्लैश आया? कहाँ आया? बंजी कर। आया फ्लैश लाइट है?
हाँ? क्या इनसे हाथ नहीं से? होता ही नहीं है। अरे तो दिखता नहीं ना है। नहीं हो रहा है क्या कुछ दिख- भी नहीं। अरे अरे उतना- आप हमको दीजिए फोन, हम देते हैं विदाउट हाँ। फ्लैशलाइट, विदाउट आपके कुछ भी किए फोटो नहीं, वो वीडियो चल रहा है। वीडियो चल रहा है भाई।